गाइस, आप जो ओल्ड जंग लगी बंदूक को देख रहे हो, आज हम इस पर काम करके इसे नया बनाने वाले हैं। पर यह काम हम लास्ट में करेंगे। आप देखिए हमने किस तरह जंग लगे लाइटर को सही किया, और वीडियो को एंड तक देखा तो आप जीत सकते हैं 200 रुपए का इनाम। पहले हमने इसको पूरा खोला और केमिकल की मदद से इसकी सारी जंग को साफ किया। फिर हमने इसे ठीक से पॉलिश किया और लाइटर की कुछ चीजें नहीं डालने के बाद यह चालू हो गया। और चलिए अब हम 24 कैरेट गोल्ड की बंदूक बनाकर देखते हैं, और लास्ट तक देखना 200 रुपए आपका इंतजार कर रहे हैं। और आप देख ही सकते हैं कि इस बंदूक को किस तरह 24 कैरेट गोल्ड से बनाया गया है। अब हम जंग लगी बंदूक को नया बनाते हैं। इसके लिए पहले हमने इसकी केमिकल में जंग निकाली। इसके कोने कोने से जंग निकालना जरूरी है। और 200 रुपए जीतने के लिए अपना नाम कमेंट में लिख दीजिए और इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। 2 लक्की विनर को मिलेंगे 200 रुपए। और लीजिए, हमने बातें की, इतनी देर में हमारी शानदार बंदूक बनकर तैयार हो गई। आप लाइक और कमेंट कर दीजिए। मिलते हैं आपके 200 रुपए के साथ।